फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं सर्दी खांसी और जुखाम का इलाज। ये अदरक की गोलियां हम बनाएंगे। इससे पूरी सर्दी आप स्टोर करके रख सकते हैं और खा सकते हैं ठंडी में। इससे आपको खांसी सर्दी जुखाम को बहुत आराम मिलेगा। ये अदरक हमने 50 ग्राम ली है और इसको छील लिया और अच्छे से धोकर हम इसे सिलबट्टे पर इस तरह से खूंद लेंगे। खूंद कर फिर उसके बाद में हम इसे बारीक बारीक पीस लेंगे। पीस कर अच्छा से इसका एक पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनाकर उसके बाद में हम इसे फ्राई करेंगे। ये देखिए, कढ़ाई में हमने तेल डाल दिया है। तेल हमारा गर्म हो जाएगा अच्छे से। आप इसे चाहे तो फ्राई भी कर सकते हैं, चाहे तो अदरक भून के भी बना सकते हैं। जैसे भी आपको ठीक लगे उसी तरह से आप इसे बना सकते हैं। हम इसे फ्राई कर रहे हैं। ये अदरक को हमने डाल दिया है। इसमें अदरक को डालकर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। चमचे की मदद से चला लेंगे। इससे इसका कड़वापन ख़त्म हो जाएगा और बच्चे भी बहुत ही चाव से खाएंगे। कड़वाहट अदरक में बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए बच्चों को कम पसंद होता है। इस तरह से कड़वाहट उसकी ख़त्म हो जाएगी। और ये गुड़ हमने लिया है 250 ग्राम। अब इसे देखिए, हमारा अदरक फ्राई हो चुका है। फ्राई करके हम इसे उतार लेंगे एक प्लेट में और ठंडा होने देंगे। अब इसमें हम गुड़ को अच्छे से बारीक करके थोड़ा थोड़ा गुड़ इसमें मिक्स कर लेंगे। अच्छे से गुड़ को बारीक करके, चाहे तो आप गुड़ को मिक्सी में भी पीस सकते हैं या सिलबट्टे पे खूंद सकते हैं। हमने इसे सिलबट्टे पे खूंदा है और हाथों से अच्छे से मैश कर लिया है। मैश करके पूरी अदरक को गुड़ को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथों की मदद से अच्छे से मिला लेंगे। और इसमें फ्रेंड हमने कुछ भी नहीं डाला है। बहुत सिंपल सी रेसिपी है और पूरी सर्दी बनाकर ये गोलियां रख लेंगे और ठंडी भर पूरा खाइए। आपको सर्दी जुखाम खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और खांसी के भी ख़त्म हो जाएगी। इससे दवाई से ज़्यादा अच्छा नुस्खा है और बच्चों का भी मनपसंद रेसिपी है। और ये देखिए, इस तरह से हाथों से हम छोटी छोटी गोलियां बनाकर इसे हम एक डब्बे में स्टोर करके रख लेंगे और पूरी ठंडी खाएंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाय फ्रेंड्स।